नमस्कार, सनफ्लेम में आप सभी का स्वागत है। सनफ्लेम को अपना पसंदीदा ब्रांड बनाने के लिए आपका धन्यवाद। अपने हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स की वाइड रेंज के साथ सनफ्लेम पिछले कई दशक से आपकी रसोई की शोभा बढ़ा रहा है। सनफ्लेम आपकी रोजमर्रा की जरूरतों को कुशलता पूर्वक समझते हुए नई टेक्नोलॉजी से बने यूजर फ्रेंडली प्रोडक्ट्स आपकी रसोई तक पहुंचाने का अपना वादा निभाता रहा है। आज हम आपको आपके सनफ्लेम प्रोडक्ट्स की डेमोन्स्ट्रेशन दिखाएंगे, जिससे आप अपने प्रोडक्ट्स को एफिशिएंटली इस्तेमाल कर सकें। दोस्तों, कॉफी पीना किसको अच्छा नहीं लगता, पर क्या हमेशा कैफे जाना पॉसिबल है? नहीं ना? तो कैसा हो अगर कैफे ही आपके पास खुद घर पर चलकर आए? जी हाँ, सनफ्लेम का एक्सप्रेसो कॉफी मेकर किचन को कैफे में बदलने आ गया है। टन-टन-टन। जी हाँ, ये एक ऐसा कॉफी मेकर है जिसे आप बहुत ही आसानी से बिना किसी झंझट के बेहतरीन कॉफी बना सकते हैं। इसकी ब्यूटीफुल बॉडी और इसके फीचर्स इसे अपनी क्लास में मार्केट लीडर बनाता है। इसका ग्लास स्टील फिनिश डिजाइन आपके किचन को खूबसूरत और मॉडर्न लुक देता है। साथ ही इसकी प्रेशराइज्ड स्टीम आपकी कॉफी में भरपूर खुशबू और टेस्ट लाती है। कॉफी के साथ साथ इसकी सफाई का भी खास ध्यान रखते हुए इसमें रिमूवेबल ड्रिप ट्रे दी गई है। ये देखिए, है ना कमाल की चीज? इसका स्टीम नोजल भी डिटैचेबल है। ये देखिए, जिसकी सफाई आसानी से की जा सकती है। इसमें रिमूवेबल फिल्टर भी दिए गए हैं, जिसमें आप आसानी से कॉफी बनाकर उसे क्लीन कर सकते हैं। इसका फ्रॉथिंग फंक्शन आपकी कॉफी को कमाल के झाग देता है, जो आपको किसी बहुत अच्छे कैफे में ही मिल पाती है। हम दिखाते हैं आपको इसका पहला फंक्शन, जो कि है एक्सप्रेसो कॉफी बनाना। एक्सप्रेसो कॉफी बनाने के लिए आपको कुछ चीजें ध्यान में रखनी होगी। कॉफी बनाने से पहले ये जरूर देखें कि सारे पार्ट्स ठीक तरह से लगे हैं या नहीं। तो चलिए, अब सबसे पहले हम टैग कवर को खोलते हैं और उसमें पानी डालेंगे। ध्यान रहे कि कप मार्क इंडिकेटर से ज्यादा पानी ना हो, ये इंडिकेटर। तो चलिए, अब इस कवर को खोलते हैं और इसमें पानी डालते हैं। इस तरह से आप इसका सारा पानी इसमें डाल दीजिए। पानी डालने के बाद हम टैंक कवर को अच्छी तरह बंद करते हैं। स्टील फिल्टर को हम फनल पर रखकर इसमें दिए गए मेजरिंग स्पून से कॉफी पाउडर डालेंगे। 1 चम्मच अच्छा कॉफी पाउडर 1 कप टॉप ग्रेड कॉफी बनाता है। इस फिल्टर में 4 कप कॉफी बनाने तक का पाउडर आ सकता है। फिल्टर फनल को फिट करते समय इस बात का ख्याल रखें कि इसमें जो 3 उभरे हुए लॉक हैं, वो कॉफी मेकर के ग्रूव्स में फिट हो जाएं और फिर इसे एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं लॉक पोजीशन की तरफ। लॉक पोजीशन। अब कराफे को रिमूवेबल डिप ट्रे के ऊपर बीच में रखें, इस तरह से। अब पावर कॉर्ड को प्लग में लगाएं और फंक्शन नॉब को कप पर ले आएं। यह है हमारा फंक्शन नॉब, इसे हम कप की तरफ कर देंगे। ऐसा करते ही इंडिकेटर लाइट जो है वो अपने आप ऑन हो जाएगी। अब 2 मिनट का इंतजार करते हैं और उसके बाद आपकी हॉट गर्मा गर्म कॉफी तैयार। तो लीजिए, हमारी एक्सप्रेसो कॉफी बनकर तैयार है। अब इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से दूध और चीनी ऐड करें और गर्मा गर्म कॉफी का मजा लें। तो चलिए, एक्सप्रेसो कॉफी तो हमने बनाकर देख ली। अब हम आपको दिखाते हैं इसका दूसरा फंक्शन, जो है कैपेचिनो कॉफी। कैपेचिनो कॉफी एक्सप्रेसो कॉफी ही होती है, जिसमें झाग या फ्रॉथ ऊपर बनाया जाता है, दूध को स्टीम से गर्म करके। कैपेचिनो कॉफी बनाने के लिए पहले एक्सप्रेसो कॉफी बनाएं। एक बड़ा मग लें, उसमें जरूरत के हिसाब से ठंडा दूध डालें। दूध गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि गर्म दूध में फ्रॉथ कम बनता है। इस तरह से हम इस मग में दूध लेंगे
मग इतना बड़ा होना चाहिए कि दूध 2 से 3 गुना उसमें फूल सके। स्टीम नोजल जो ये है उसके नीचे हमें ऐसे लगाना है मग को कि फ्रॉथिंग डिवाइस दूध के अंदर आधा डूब जाए, इस तरह से। अब कंट्रोल नॉब को स्टीम पोजीशन पर लाएं। ऐसा करते ही इंडिकेटर लाइट जल जाएगी और कुछ समय बाद ही स्टीम आने लगेगी जो दूध को फ्रॉथ करने लगेगी। इस तरह स्टीम से आपका सारा दूध फ्रॉथ हो जाएगा। जरूरत के हिसाब से झाग बनने पर फंक्शन नॉब को पॉज पर ले जाएं और मग को इस तरह से हटा लें। अब हम इस एस्प्रेसो कॉफी को फ्रॉथ में मिलाएंगे और लीजिए, आपकी गर्मा गर्म कॉफी बनकर तैयार। अब इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से कोको पाउडर और शुगर मिक्स कर सकते हैं। अब फंक्शन नॉब को ऑफ पोजीशन पर ले आएं। ध्यान रहे, टैंक कवर हमेशा स्टीम निकालने के बाद ही खोलें। आप देख सकते हैं इसमें स्टीम निकल रही है और जैसा मैंने कहा, हमें ध्यान रखना है कि सारी स्टीम निकल जाने के बाद ही इस टैंक कवर को हम खोलेंगे। स्टीम नोजल को भी आप साफ कर लें गीले स्पॉन्ज से ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। जैसे हमने आपको बताया था कि इसमें सारे पार्ट्स डिटैचेबल हैं और वो प्रॉपरली क्लीन हो सकते हैं। इस तरह आप इसे निकालकर भी क्लीन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि आपका हाथ ना जले। ज्यादा जानकारी के लिए सनफ्लेम एस्प्रेसो कॉफी मेकर की मैनुअल बुकलेट पढ़ें। सनफ्लेम के डीलर्स और सर्विस सेंटर का नेटवर्क पूरी इंडिया में फैला है, जिसका मतलब ये है कि आपको टेंशन फ्री सर्विस सपोर्ट मिलती है। सनफ्लेम आपको अच्छी सर्विस देने के साथ साथ 100% कस्टमर सेटिस्फैक्शन देता है। सनफ्लेम को अपना पसंदीदा ब्रांड बनाने के लिए आपका धन्यवाद।